उल्लू और बाज दोनों ही एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं। उल्लू जो कि सिर्फ रात में देख सकता है और इसे दिन में कुछ भी साफ नजर नहीं आता, लेकिन बाज दिन के समय में 320 किलोमीटर की ऊंचाई से भी अपने शिकार को पहचान लेता है। हालांकि रात में बाज भी आम पक्षियों की तरह अंधेरे में देख नहीं पाता, लेकिन दोस्तों दिन में बाज उल्लू के लिए बहुत ही खतरनाक साबित होता है, क्योंकि दिन में उल्लू को ठीक से दिखाई नहीं देता, जिसका फायदा उठाते हुए बाज उल्लू पर एक जानलेवा हमला कर देता है, जिसमें कई बार उल्लू बाज के हाथों मारा जाता है। लेकिन उल्लू इसका बदला रात में लेता है। दरअसल उल्लू का दिमाग रात में बहुत तेजी से काम करता है और रात के समय इसकी आंखों से कोई बच नहीं सकता, इसीलिए